देखिए प्रणय आ चुका है, तूफान आ चुका है, वो बिजली की तरह कड़कता हुआ इसका बल्ला बढ़िया फॉर्म दिखाया है पिछला 2 टूर्नामेंट पे। इस बार लेग स्टंप पर गेंद थी, उसको सिर्फ स्टार 11 कटक के लिए खास करके 59 रन। फिर दोबारा कट किया, गैप पे गेंद फील्डर से दूर, जानते हैं जानबूझकर यह शॉट को खेला है। फिर दोबारा एरोप्लेन मोड को ऑन किया है, यह शॉट हेलीकॉप्टर लैंड हुआ है स्टैंड पर, धोनी का धून। हवा में गेंद अविनाश स्वाई से दूर, 6 रन आता हुआ पहली गेंद पर विश्वरंजन मार रहा है। एक खूबसूरत सा मुकाबला है, अरे यही तो पाई का कुल का ये है, ये विश्वरंजन साहू के बल्ले से छक्का है।